Hello guys, today is 5th of December 2021 and actually I'm recording at the end of the day. Today early morning at 7:30 I started from Ghaziabad from my friend's house, and after that I went to actually I started to planning for Chandigarh, but somehow my plan has been changed and I came to Jalandhar. When I started, actually, I went to Murthal, had parathas from Amrik Sukhdev's dhaba. I have already added my reviews against it. So if you want, you can check it in the Google Map. You can be seen this. After that, I started and I came to Jalandhar via Ludhiana. So in between twice, I came with not actually me. It's a environment who come between my travel, and twice it's raining. It's heavy rain was there, so मैं कंप्लीट पूरा भीग गया था, पूरी तरह से भीग गया था. मैं नॉट मी, मैंने रेनकोट तो लिया था बट मेरे शूज़ पूरी तरह से भीग गए थे. मेरे हाथ बहुत ठंडे हो गए थे बिकॉज हैंड ग्लोव्स भी नहीं पहन सकते थे. द रीज़न बिहाइंड इट इट इज़ नॉट रेन प्रूफ. एंड बहुत ज़्यादा रेन की वजह से बहुत दिक्कत हुई. मीन्स ऑलमोस्ट मैं 1 घंटा तो रुका रहा कि बिकॉज ऑफ मैं बहुत ज़्यादा भीग गया था, पैर वगैरह तो मुझे बहुत ठंड लगने लगी थी, तो मैं रुक गया था. उसके बाद में फिर से मैंने जैसे ही बारिश थोड़ी सी कम हुई तो मैंने चालू कर दिया. बट मैंने चालू किया और अराउंड 10-20 किलोमीटर्स भी ट्रैवल नहीं किया होगा और मैंने देखा कि इट्स कम्प्लीटली ड्राई. मीन्स मैं ऐसे लगता है कि जस्ट मैं जहाँ पे था वो पैच में +-20 किलोमीटर्स में अराउंड वो बारिश में भी हो रही होगी, ऐसे सोचा मैंने. सो आई स्टॉप द बाइक और मैंने सारे मीन्स जो भी एरिया गीला हुआ है मैंने सोचा हवा तो बहुत लगने वाली है तो वो ड्राई हो ही जाएगा, तो सब सब मैंने ओपन कर दिया. यानी शूज़ वगैरह जो है उसको एक्चुअली मैंने प्लास्टिक लगाया था वो भी निकाल दिया सो दैट वो ड्राई हो जाए. सॉक्स को मैंने पूरा निचोड़ दिया तो बहुत सारा पानी निकला था उसमें से, और मेरा जीन्स वगैरह भी थोड़ा सा नीचे से गीला हो गया था तो मैंने वो भी उसको ओपन कर लिया. मैंने जो रेनकोट पहना था वो कम्प्लीटली निकाल दिया सो इट विल गेट ड्राई इमीडिएटली. तो हार्डली 1 से 1.5 घंटा लिया और मेरा जीन्स वगैरह तो पूरा सूख गया था, ओनली सिर्फ शूज़ बचे थे. बट आफ्टर ऑल पूरा दिन भर जब मैं अभी आया इधर जलंधर तो मैं लोकल स्ट्रीट में यहाँ पे संडे मार्केट लगता है, द मार्केट. और वहाँ पे आप स्ट्रीट शॉपिंग कर सकते हैं. मैंने भी कुछ ख़रीदा है जस्ट फॉर कैजुअल, ऐसे ही ख़रीदा है, नथिंग सो स्पेशल. बट इट इज़ गुड. मीन्स बार्गेनिंग यहाँ पे ज़्यादा नहीं चलती है. दे हैव फिक्स रेट्स. आपको वो स्वैग वाले शूज़ एंड ऑल, मीन्स लेदर शूज़ काइंड ऑफ थिंग, मोस्ट ऑफ द थिंग्स आर अवेलेबल इन द रेंज ऑफ 300 to 500. सो आप वो सब ले सकते हो. उन लोग उनके मैक्सिमम लोगों के फिक्स रेट है. इट इज़ नॉन निगोशिएबल काइंड ऑफ थिंग. वो यूजुअली मार्जिन कम नहीं करते जो भी आप लो. आफ्टर दैट देर इज़ लॉट ऑफ थिंग्स, मीन्स शूज़, क्लोथ्स, बुक्स, देर आर लॉट ऑफ थिंग्स आर अवेलेबल. मीन्स लेडीज़ के लिए तो बहुत अच्छा है, ज्वेलरीज वगैरह भी मिल जाती है. तो इफ़ यू आर कमिंग इन द जलंधर एक बार डेफिनेटली उसको विजिट कीजिए. इट इज़ इन एक्चुअली इट इज़ ऑन संडे ओनली. सो इफ़ यू आर ऑन संडे तो मैं तो रिक्वेस्ट करूँगा कि डेफिनेटली कीजिए. आफ्टर दैट मैं वहीं पे स्ट्रीट मार्केट के पास शर्मादा ढाबा करके है. सो आई विल जस्ट ऐड द गूगल लिंक इन दिस वीडियो फॉर द शर्मादा ढाबा एंड स्ट्रीट, सो दैट आपको गूगल लोकेशन इजीली मिल जाएगी कि मैं एक्चुअली किस लोकेशन की बात कर रहा हूँ. सो दैट्स इट. और मैं अभी इधर प्रकाश होटल करके एक जगह है, इट इज़ नियर बाय रेलवे स्टेशन, and I got the deal in 500 rupees for overnight stay. Uh, Room is not that good, not even bad. You can see this. This is a room. So there is one TV, one window, one mirror. नथिंग टू मच. यहाँ पे कोई भी
बाथरूम नहीं है, बाथरूम थोड़ा सा साइड में दिया है उसने, उसके वजह से उसने 100 रुपीज़ मुझे डिस्काउंट दिया, दैट इज़ ऑफ 600 से 500 किया उसने, बिकॉज नो बडी इज़ गोइंग टू स्टे हियर। तो दैट्स इट फॉर दिस डे, नथिंग टू स्पेशल, जस्ट ट्रैवलिंग किया है 400 किलोमीटर्स अराउंड। एंड थका तो नहीं हूँ ऐसा, बिकॉज मैं फ्रेंड्स Royal Enfield Thunderbird 350 is superb. It's pretty much comfortable. No issues with the bike. So it's a good journey. Let's see tomorrow. I'm going to visit hydraulic manufacturers, means press brake machine manufacturer. Name is Hindustan Hydraulics. It is not too far, around 20 kilometers from here. So I'll start early around at 8, so that I'll be reaching there by 9. So because tomorrow is also there, means I had to go to Sirsa after this Hindustan Hydraulic visit, so that I'll going to see these multiple manufacturers over there too. So good night guys, take care, enjoy.